Now we are going to see chapter number 6, or we can say experiment number 6 also, that materials for applications. Like whenever there is an electrical installation, there is an electrical industry, that most of our materials which are used are not always related with electricity. Now what do I mean by that? Okay, so first of all, if we talk about the machine foundation, say for example, when we talk about an installation of an electrical machine. So if I talk about the electrical machine, how many machines you know? Just let me know in the chat box, or someone just unmute and tell me. कौन से मशीन्स के बारे में आपको पता है, मोटर्स के बारे में पता है? तो इफ आई आस्क यू दैट, यू मे से सर इंडक्शन मोटर, डीसी मोटर, और मे बी यू से सिंक्रोनस मोटर, राइट? सो दीज मशीन्स नीड्स टू बी हैविंग अ सॉलिड फाउंडेशन, एंड दैट सॉलिड फाउंडेशन इज लाइक होल्डिंग दैट मशीन ऑन अ स्ट्रॉन्ग ग्राउंड, सो दैट वेन एवर द रोटेशन ऑफ द शाफ्ट, रोटेशन ऑफ द शाफ्ट इज टेकिंग प्लेस, दैट टाइम देर इज नो एनी वाइब्रेशन as well as no any damage to the surrounding system or a structure, and that's why the foundation plays a very important role. So what are the things which required for our machine foundation? Okay, that is our first topic to learn. So you may say that sir, machine foundation can be made up of concrete material. Do you agree with me? Just type yes in the chat box if you agree with. So concrete foundation आपने देखा है? Yes, sir. Okay. Have you seen the wooden foundation? Wood के ऊपर foundation रखते हैं, उसको मशीन को रखते हैं, ऐसा कुछ देखा है आपने? Have you seen the foundation with a metal? Metal foundation देखा है आपने? Have you seen the machine with a floatable foundation? ये सारी चीजें सुनी है आपने कभी? So I will share one by one with you so that you can understand. See, so this is a motor, machine shaft, and this is a pedestal. Pedestal is like we are creating a block where all the cement concrete structure is being there, and then on the top of that pedestal, you have the motor installed. Now, how the motor is being installed? Let's see that. So if you see here at the bottom of the machine in this diagram, you can see this is called as a foundation. If you have visited by chance or by mistake to our institute, I don't know whether you have visited or not, or if you have visited in the electrical lab basically, then you must have seen the motors installed on such type of cement concrete foundation. Similarly, not only cement concrete foundation is required, but also you can have this kind of metallic foundation. Okay, this is the metallic foundation. Metal angles are there, metal beams are there, and on that the machine is being installed, motion is founded. Next is if you are able to see this diagram, I don't know, I just type yes if you are able to see. This is the RCC construction going on, and the bottom is all these, you know, सलिया रहते हैं, आपको सलिया पता है, आयरन स्टील बार्स रहते हैं, those are installed in yes such a way that they will create a strong foundation. तो ये सारे foundation के प्रकार हैं. Now we are interested in learning what exactly those materials, those are required for creating that foundation, and how our motor is attached to the foundation. We cannot simply keep that motor on the foundation, right? Do you agree with me? What are those different, you know, tools you can say, or different arrangements that are there that we are interested in? Okay, so let's move ahead. You know, when we talk about the foundation, there is also one concept which come in our mind, and that is called as a balancing. Do you agree with me if there is any slight difference in the balancing of this motor and pump arrangement, what is going to happen? That balancing will lead, or we can say misbalancing, or that particular wrong balancing is lead to the damage to the motor, inside motor. Okay सर, मीन्स शाफ्ट ना सर, मीन्स शाफ्ट के लिए अंदर मोटर के लिए बैलेंस बनाने करने के. नहीं नहीं बैलेंस होने, देखो बीच में आपको एक लाइन दिख रहा है, ब्लैक लाइन डॉटेड. यस सर. वो अगर ऊपर नीचे हो गया, ओके, ऊपर नीचे होने के लिए, अभी समझो आपके सामने आपका फोन है, तो आपका फोन टिल्ट हो सकता है, राइट? यस और नो? यस सर. यस. तो जब आप चार्जिंग पिन लगाते हो, तो चार्जिंग पिन का डायरेक्शन और वो चार्जिंग सॉकेट का डायरेक्शन, वो दोनों सेम होना चाहिए, जैसे यहाँ पे लाइन में है. yes, sir. अगर ये थोड़ा भी टेढ़ा हो गया आपका चार्जिंग पिन लगाते वक्त या निकालते वक्त या जो भी कुछ करते वक्त, तो क्या होगा? इट इज गोइंग टू डैमेज आइदर द पिन और द दैट
सॉकेट ओके, तो उसी तरह से मोटर यहाँ पे तो कुछ मूवमेंट नहीं हो रहा है, मैकेनिकल मूवमेंट नहीं हो रहा है आपके चार्जर में और फोन में, और फिर भी अगर बैलेंसिंग और अलाइनमेंट का इतना प्रॉब्लम रहेगा तो आपके फोन को डैमेज हो सकता है बिकॉज इट्स डेलिकेट. यहाँ पर ये जो मोटर है वो थाउजेंड्स ऑफ आरपीएम से घूमती है एंड उस समय पे अगर उसका क्या बोल सकते हैं हम, शाफ्ट वगैरह जो है वो अगर डैमेज अगर हो गया तो इट विल बी अ वेरी कॉस्टली अफेयर एंड फॉर दैट्स व्हाई और वी कैन से ड्यू टू दैट रीजन वी शुड बी कंसिडरिंग दिस पर्टिकुलर फाउंडेशन वेरी सीरियसली. ओके सो नाउ हियर वी हैव टू फाउंडेशन, स्टील फ्रेम फाउंडेशन and concrete foundation. So why there are two foundations are there in this diagram? Because a steel frame foundation is taking care of your alignment and balancing, whereas the concrete foundation is just attaching the complete frame to the base. Now you can see this concrete foundation is not only always on the ground floor, we also need to install the machines on the first floor and second floor as well, and during that time there are chances that slab or that particular floor may not have the capacity to provide a even surface or a smooth surface, and that time this steel frame foundation is helping you to have proper alignment, balancing and the working of the motor in the future. Because motor aapne ek bar lagaya, अगले हफ्ते आप उसको बदलने वाले हो क्या? नहीं, ये मोटर आपका सालों साल चलेगा, ये पंप जो है वो आपका सालों साल चलने वाली चीज है. तो इसके लिए इसके ऊपर हमें प्रॉपर मटेरियल का सिलेक्शन करना जरूरी है. इसके अलावा भी जो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये आई डोंट नो वेदर माय माउस पॉइंटर इज विजिबल टू यू, माउस पॉइंटर विजिबल है क्या आपको? हाँ सर. तो ये देखो मैं जो यहाँ पे दिखा रहा हूँ माउस पॉइंटर से, ये जो ब्लॉक दिख रहा है ना आपको, ये रेक्टेंगल ब्लॉक, ये ब्लॉक के बारे में मैं अभी बात करने वाला हूँ ताकि आपको थोड़ा अच्छे से समझे. ये वो ब्लॉक है जो हमने अभी देखा. तो दीज पॉइंट्स, दीज यहाँ पे जो होल्स है, दीज आर फॉर कनेक्टिंग दिस अरेंजमेंट टू द स्टील फाउंडेशन, और इसके ऊपर ये जो स्लॉट है उसमें आपका मोटर का जो बॉटम सेक्शन है वो वहां पे कनेक्ट होगा, ये वाला पोर्शन. ओके तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दिस इज अ स्लाइडिंग मैकेनिज्म, यहाँ पे स्लाइडिंग मैकेनिज्म दिख रहा है आपको, एंड यू सी वी कैन स्लाइड फ्रॉम हियर, और स्लाइड करके वो मोटर ये फाउंडेशन ब्लॉक पे बैठ जाता है. सो दीज ऑल मटेरियल्स आर यूजफुल. ओके इतना समझ में आया आपको एवरीवन? सर आप बोलना सर, ये मेटल से बेटर तो वुड है ना सर, शॉक लगने चांसेस मेटल में ज्यादा है, तो वुड क्यों नहीं यूज कर सकते? वुड का स्ट्रेंथ जो होता है वो कम होता है, लाइक यू हैव सीन, अगर आप आई डोंट नो वेदर यू हैव बॉर्न दैट टाइम और नॉट, बट जो रेलवे की पटरी हम देखते हैं ना उसको अभी कॉन्क्रीट की दिखती है आपको, बराबर? हैव यू सीन द रेल पटरी? यस सर. तो रेल पटरी कॉन्क्रीट की दिखती है अभी हमें सब जगह पे, आप जब बचपन में छोटे वगैरह रहेंगे तभी आई डोंट नो whether you have seen this or not, वो पहले लकड़ी की हुआ करती थी. हाँ सर. हाँ सर. यस सर. नाउ दे हैव शिफ्टेड फ्रॉम वुड टू द कंक्रीट, एंड समटाइम्स यू हैव आल्सो सीन, कुछ जगह पे देखा है हमने कि वो मेटल की भी होती है. तो कहने का मतलब ये है कि वुड हैज लेस स्ट्रेंथ कैपेसिटी, मतलब उसका जो स्ट्रेंथ है वो कम होता है कि वाइब्रेशन एंड देन what you can say mechanical forces, और ये सारे handle करने का wood का capacity जो है वो कम है, and that's why the foundations are made up of mostly with the concrete structure and steel structure. अब यहाँ पे cost effective नहीं आती है. देखो cost क्या होता है मैं आपको बताता हूँ everyone. See देखो मैं अभी आपका जो age है ना, आपके एज में आप अभी कुछ कमा नहीं रहे, बराबर? यू आर नॉट अर्निंग एनीथिंग, और आपको करना भी नहीं चाहिए क्योंकि सबसे पहले आपको करना है लर्निंग, और फिर लर्निंग होने के बाद एल निकाल दो, आपका अर्निंग शुरू हो जाएगा, लाइक यू गो फॉर अ जॉब और यू स्टार्ट समथिंग योर ओन. तो लर्निंग फेज में हम लोग ज्यादा क्या करते हैं ना, कॉस्ट के बारे में सोचते हैं, और कॉस्ट कौन सा है वो भी अपफ्रंट कॉस्ट. अभी आई वॉन्ट यूर पार्टिसिपेशन इन दिस डिस्कशन. अभी मैंने आपको बताया कि एज अ स्टूडेंट आपको एक बुक परचेस करना है जिसकी कॉस्ट है कुछ 600 रुपीज. ओके तो आप क्या सोचेंगे कि अरे 600 रुपए का खर्चा होने वाला है, बट वेन यू ग्रो ओल्डर आई वुड लाइक टू से
दैट 600 रुपीज इज नॉट योर एक्सपेंस, वो आपका खर्चा नहीं है, दैट इज योर इन्वेस्टमेंट. इस तरह से आपको सोचना शुरू करना है, बिकॉज इफ यू गेट दैट बुक, इफ यू गो थ्रू इट, आपका पूरा सिलेबस कवर हो रहा है. सो देर आर डिफरेंट एडवांटेजेस ऑफ डूइंग द एक्सपेंसेस. ये चीज समझ में आ रहा है आपको? वेयर एज यू मे गो फॉर अ लग्जरी प्रोडक्ट एंड गिव ट्रबल टू योर पेरेंट्स, लाइक मुझे आईफोन 13 चाहिए, आईफोन 13 प्रो चाहिए, प्रो मैक्स चाहिए. नो व्हाट इज द नीड ऑफ दैट डिवाइस एंड दैट एट दैट कॉस्ट. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट यूजिंग द प्रोडक्ट्स एंड इट्स सिलेक्टिविटी, बट आई एम टॉकिंग अबाउट व्हाट दैट कॉस्ट इज गिविंग यू अ वैल्यू. अभी देयर आर टू प्राइस, टू थिंग्स, वन इज कॉल्ड एज अ प्राइस एंड वन इज कॉल्ड एज अ वैल्यू. एट यूर एज यू मस्ट अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन द वैल्यू एंड द कॉस्ट और वैल्यू एंड द प्राइसिंग. जैसे अभी ये सवाल पूछा कि हम वुड का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो लेस कॉस्टली है, वो इंसुलेशन भी प्रोवाइड करता है, मतलब शॉक वगैरह नहीं लगेगा, और द मेजर फैक्टर इज कॉस्ट. ओके, क्योंकि वुड का कॉस्ट हार्डली फॉर अ वन मशीन यू विल गेट सम 20,000 और 30,000, वेयर एज कॉन्क्रीट फाउंडेशन के लिए आपको 2 से 2.5 लाख लगेंगे. ओके, सो फर्स्ट थिंग कंसिडर व्हाट इज द वैल्यू दैट प्रोडक्ट इज गिविंग यू. वैल्यू का मतलब है वो हमें क्या वैल्यू एडिशन करके देने वाला है. मतलब वो वुडन का फाउंडेशन लगाएंगे हम, अभी 30,000 में काम हो रहा है, बट आफ्टर 1 or 2 years वी अगेन लिफ्ट द मशीन, स्टॉप अवर प्रोडक्शन, सब वापस सब कचरा करो उसका और वापस नया वुडन का लगाओ. ऐसा हर 3 साल बाद हमें करना पड़ेगा. और अगर कॉन्क्रीट फाउंडेशन को हम जाते हैं, देन एक बार 2 लाख का खर्चा करना है, अगले 20, 30, 50 साल तक वो मशीन को कुछ नहीं होगा, चलते रहेगा. और जब गलती से हम अगर प्लांट बंद करना चाहते हैं या हमारा कंपनी 50 साल बाद डूब भी जाता है या वो नुकसान में जाता है, तो भी वो फाउंडेशन टूटेगा नहीं, वो तोड़ने के लिए अलग से पैसे खर्चे करने पड़ेंगे. तो इतना स्ट्रॉन्ग वैल्यू हमें मिल रहा है वो प्राइस के रेंज पे. तो आप सबको क्या सोचना है कि जब भी आप कुछ खर्चा करते हो तो वो खर्चे के अगेंस्ट, वो एक्सपेंस के अगेंस्ट, आपको तो कमोडिटी है प्राइसिंग, बराबर प्राइस का आप कमोडिटी कर रहे हैं, प्राइस दे रहे या ले रहे जो भी है, बट उसके अगेंस्ट आपको वैल्यू क्या मिल रहा है. कंपेयरिंग एन आईफोन 13 प्रो एंड अ गुड डिसेंट एंड्रॉइड स्मार्टफोन, आपका जो काम होने वाला है वो दोनों ऑप्शन में होने वाला है, दोनों आपको सेम वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हैं. देन विच वैल्यू इज मोस्ट सुटेबल फॉर यू. अभी अगेन वैल्यू मतलब क्या, ऑफरिंग. वैल्यू मतलब आपको आपकी जिंदगी में उससे क्या बेहतर होने वाला है, क्या बेहतरीन होने वाला है. लोग आपकी तरफ दो बार ऐसे मुड़ के देखेंगे कि इसके पास आईफोन 13 प्रो ये चाहिए आपको, या इसके अलावा भी सेविंग योर कॉस्ट, सेविंग योर मनी एंड यूजिंग दैट फॉर अनदर पर्पस, मे बी यू कैन गेट एन अनदर लैपटॉप विद दैट. सो दिस इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू, कि हमें ये देखना है कि हम जब मटेरियल का सिलेक्शन करेंगे आगे, अभी ये जो आगे हमारे जो एक्सपेरिमेंट्स है दैट इज बेस्ड ऑन द एप्लीकेशन, तो उसमें हमें ये देखना है कि कौन सा मटेरियल हमारे सभी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करता है. यहाँ तक समझ में आया आपको? यस सर. ठीक है, आगे बढ़ते. ये डायग्राम जरा आपके नोटबुक में ड्रॉ करो. डन एवरीवन? डन विद दिस? नो सर. नो सर. नो सर. रफ तो बनाया होगा ना कि नहीं? ओके, रफ ड्रॉ करके हो गया ना आपका, टेक अ स्क्रीनशॉट. ओके, वी आर गोइंग टू द नेक्स्ट पॉइंट नाउ. तो जैसे हमने ये फाउंडेशन के बारे में स्टडी किया, वैसे ही हम सोल्डरिंग मशीन के बारे में भी स्टडी करने वाले हैं. मटेरियल यूज्ड फॉर डिफरेंट एप्लीकेशंस वो भी देखने वाले हैं, बट मोस्ट प्रोमिनेंटली जो मशीन या डिवाइस इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री में यूज होता है वो है आपका ट्रांसफॉर्मर. ओके, सो नाउ वी आर गोइंग टू सी दैट ट्रांसफॉर्मर एंड व्हाट आर द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द ट्रांसफॉर्मर. बिफोर दैट, हाउ मेनी, यू स्टॉप ड्रॉइंग नाउ. ओके, everyone just pay attention. So what are the different electrical equipments you know, okay, that you need to type in the chat box right now. I am going to read out that. Go ahead. Abhishek, can you read out what are the different chat messages we are receiving now for the name of what, sir? Electrical appliance messages read karo abhi kya kya students bhej rahe hai chat box mein. Sir, can you repeat again? I said, chat box में बताओ कौन से electrical devices, equipments आपको पता है. Not tools, equipments like toaster, washing machine like that. Chat box में बताओ everyone. Abhishek, you read out their name, what they are writing. Tester, combination, plier, screwdriver, tape, fridge, water heater, fan, cutter, AC, washing machine, heater, oven,
एसी, ओवन, फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर, हीटर, टेलीविजन, मोटर, ट्यूबलाइट, डिश वॉशर, टीवी, ट्यूबलाइट, आयरन, एलईडी लाइट, लैम्प, वाटर मोटर, बल्ब, मोबाइल, ब्लेंडर, वाईफाई, मिक्सर, पैनल. सो व्हाट इज पैनल? वाटर हीटर, मिक्सर ग्राइंडर, वैक्यूम क्लीनर. ओके, सो नाउ दीज इक्विपमेंट्स हैज डिफरेंट पार्ट्स. हमने ये एक्टिविटी किया था क्या लास्ट टाइम? ये एक्टिविटी पहले किया था क्या हमने? यस सर. ओके, तो उसका लिस्ट बनाया था हमने, पार्ट का लिस्ट और उसको कौन सा मटेरियल यूज होता है. यस सर. सर हां, हैव वी डन दैट? नो सर. किया था ये? यस सर. ओके, तो ये मतलब अगर आपने ये लिखा होगा तो आपका एक एक्सपेरिमेंट हुआ होगा, मतलब लिख के. आपने ये अपलोड नहीं किया है ना? लिख के हो गया क्या आपका ये? नो सर. नहीं हुआ. ठीक है, वापस करते हैं जो लोग नहीं थे उनके लिए. अभी जितने भी यहाँ पे आपने लिस्ट ऑफ इक्विपमेंट देखे, दोज इक्विपमेंट्स हैव डिफरेंट पार्ट्स. डू यू एग्री विथ मी? यस सर. वो पार्ट्स के लिस्ट बनाना है और वो लिस्ट बना के उसमें से 3 इक्विपमेंट आप सिलेक्ट करो आपको जो चाहिए वो, और उस इक्विपमेंट के बारे में वो जो पार्ट्स है वो कौन से मटेरियल से बने हैं वो आइडेंटिफाई करना है. ओके, यहाँ तक क्लियर है सबको? यस सर. ओके, सो नाउ वी विल गो टू सर. वो कितना एक्सपेरिमेंट है, कौन सा एक्सपेरिमेंट है? एक्सपेरिमेंट उसे रेडी रखो आप. ठीक है, एक्सपेरिमेंट नंबर मत डालो, बाकी सब लिख के रेडी रखो. सर एक बार रिपीट कर दो ना सर. हां एक बार रिपीट कर दो सर. रिपीट है वन सेकंड. देखो सिंपल है, हमने अभी लिस्ट ऑफ इक्विपमेंट बनाया, वो लिस्ट ऑफ इक्विपमेंट हमें लिखना है, लिस्ट ऑफ डिवाइसेस यूज्ड इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग. सेकंड बनाना है आपको, उसमें से 3 कोई भी डिवाइस आप सिलेक्ट करो, उसके सभी पार्ट्स का नाम लिख के, ये सब जो इलेक्ट्रिक आयन में ये पर्टिकुलर 1, 2, 3, 4 पार्ट्स है, 10 भी पार्ट्स रह सकते. और फिर उसके बाद देखो कि ये पार्ट को बनाने के लिए कौन सा मटेरियल यूज हुआ है. ओके सिंपल एवरीवन. ओके, नाउ वी आर गोइंग टू सी द ट्रांसफॉर्मर और एक्सपेरिमेंट नंबर 6, स्टडी द डिफरेंट मटेरियल्स यूज्ड इन अ ट्रांसफॉर्मर. ये है टाइटल. ओके, तो अभी देखते हैं इसमें क्या है. जैसे ये लिस्ट आप लिख लो, तब तक जैसे ही होगा लिस्ट लिख के मुझे चैट बॉक्स में बताओ. डन कर. ओके डन, परफेक्ट. सो नाउ वी आर गोइंग टू सी फर्स्ट व्हाट डू यू मीन बाय दिस ट्रांसफॉर्मर एज अ डिवाइस, व्हाट इट डू एंड हाउ इट इज करंट, हाउ इट इज यूजफुल फॉर all the electrical appliances. Okay, so first point is that transformer is like an electric device. It transfers the electrical energy from one circuit to another circuit with the electromagnetic induction. Okay, now what are the different parts we have seen here? Laminated core. Laminated core ka kya use hota hai? It is in rectangular shape. Soft magnetic core hota hai ye. Soft magnetic material ka hota hai. It has not a solid frame, but it is divided in small, or we can say a thin laminations on which the windings is placed. Okay, iske upar winding place kiya jata hai. Now what are those windings? There are 2 windings. One is called as a primary winding, another is called as a secondary winding. These are made up of copper material. The windings are made up of copper material. Laminated core is made up of soft magnetic material like silicon steel. Then we have insulating materials where paper, varnish, PVC insulation is used. Then also a transformer oil or main tank or tank oil, oil tank. Transformer oil is used for insulation as well as cooling purpose. So winding mein bana hua jo heat hai, heat kaise banta hai? By simple formula I square R. I square R ka jo formula hai usse heat produce hota hai transformer ke andar, and that heat is basically cooled by the transformer oil. Then we have conservator tank, where that conservator tank is on the top of I can show my pointer to you. यहाँ पे जो दिख रहा है आपको, this is the conservator tank. It used for saving, or we can say used for maintaining the proper level of oil in the transformer, so that there is a proper cooling as well as insulation from the winding and the heat produced in the winding. Okay. Then we have a breather and Buckholz relay. Buckholz relay is basically used for identifying the different fault in the transformer. So आपने ये transformer बहुत बार देखा होगा open areas में, या फिर अगर आप मुंबई में रहते हैं तो जो substations रहते हैं उसके अंदर enclosed environment में ये structure रहता है. But most of us have seen this structure. Okay? Then breather. Then we have cooling tubes, and cooling tubes are like radiator. It works as a radiator. It take out the heat from the oil and it is giving to the atmosphere. So I am sharing a two
students' written assignments with you also, so that you can understand the exact information, but you don't need to copy that, okay? You don't need to copy that as it is, but you have to learn from that and then you have to apply it, okay? So now I think it is very much visible now. Now write down the list of the parts जो आपने लिखा है अभी, उसमें इसके पार्ट जो है वो भी ऐड कर दीजिए. ये मैं आपको आपके गूगल क्लासरूम में स्टडी मटेरियल के अंदर शेयर करने वाला हूँ, तो वहां से भी आप देख सकते हो. राइट नाउ यू लिस्ट डाउन ऑल दिस पार्ट्स विच आर देयर, डेटा प्लेट, कूलिंग ट्यूब, टैंक, व्हील, ऑयल आउटलेट, अर्थ, ये जितने भी आपको दिख रहा है, टेक्स्ट दिख रहा है आपको स्क्रीन पे अभी, वो सब आपको लिख के लेना है आपके नोटबुक में. ड्रॉ नहीं करना है ना, सिर्फ लिखना है ना? नहीं, ड्रॉ नहीं करना है क्योंकि उसको टाइम लगेगा. ड्रॉ करने के लिए अलग से मैं आपको इसका इमेज दे दूंगा, ठीक है? तो आप सिर्फ उसका लिस्ट बनाओ अभी, राइट नाउ. गो अहेड एवरीवन. ओके, डन एवरीवन? यस सर. नाउ यस सर. यस सर. सो नाउ आई हैव अपलोडेड दैट एक्सपेरिमेंट नंबर 6 आल्सो. स्टडी मटेरियल में आपको दिखाई देगा, सबमिट बटन में आपको सबमिट करना है, और जो हमने डिफरेंट मटेरियल यूज्ड इन वेरियस एप्लीकेशन जो मैंने अभी डिस्कस किया था, दैट वाज एक्सपेरिमेंट नंबर 9. ओके, सो एक्सपेरिमेंट नंबर 9 का हमने अभी देखा था वो, तो वो अगर आपका रेडी है तो वो भी हम कर सकते हैं, ठीक है? इतना क्लियर है सबको? यस सर. ओके, यस सर. सिमिलर अर्थिंग के बारे में अगर कुछ डिस्कस किया था लास्ट टाइम, याद है आपको व्हाई अर्थिंग इज रिक्वायर्ड? सर सबमिट तो उधर ही करना है, एक्सपेरिमेंट नंबर 6 में. हाँ, एक्सपेरिमेंट नंबर 6 सबमिट में सबमिट करना है. और आपका जो स्टडी मटेरियल यहाँ पे दिख रहा है, वहाँ पे आपको दो पीडीएफ फाइल दिखेंगी, वो आप रेफर कर सकते हो. उसको पहले रीड करना है, सो स्टडी मटेरियल है उसको रीड करना है और उसके अकॉर्डिंग आपको प्रिपेयर करना है. ओके, अंडरस्टूड? हेलो. यस सर. ओके, तो वी कैन स्टॉप हियर टुडे. तो 9 एक्सपेरिमेंट जो है वो भी आपको मैं असाइन कर देता हूँ, तो वहां पर भी आप उसको सबमिट कर सकते हो, ठीक है? 9 एक्सपेरिमेंट कौन सा है उसको एक बार रीड करो और उसके अकॉर्डिंग उसको सबमिट करो. देन वी आर रिमेनिंग विद अवर एक्सपेरिमेंट नंबर 7, 8 and 10. 7 में हम लोग अर्थिंग इंस्टॉलेशन के बारे में सीखने वाले हैं, एंड एक्सपेरिमेंट नंबर 8 में हम लोग एसी मोटर के बारे में सीखने वाले हैं. ओके, यस सर. परफेक्ट. सो आज के लिए इतना ही. मार्क योर अटेंडेंस ऑन द अटेंडेंस लिंक. आपका अटेंडेंस लिंक यहाँ पर है. ओके, अटेंडेंस लिंक मिला ना आपको? यस सर. यस सर. तो वहां से आप अटेंडेंस मार्क कर सकते हो, ठीक है? बहुत स्टूडेंट का पेंडिंग है प्रीवियस असाइनमेंट्स, उसको कंप्लीट करो जल्दी. एक्सपेरिमेंट नंबर 6, एक्सपेरिमेंट नंबर 7, एक्सपेरिमेंट नंबर 8 एंड एक्सपेरिमेंट नंबर 9, ये सारे कैटेगरी में आते हैं हमारे मटेरियल्स फॉर वेरियस एप्लीकेशंस. तो हम वहां पे सीखते हैं कि हमारे डिफरेंट एप्लीकेशन के लिए, जैसे कि अर्थिंग इंस्टॉलेशन हो गया, देन एसी मोटर हो गया, उसके लिए कौन से मटेरियल्स यूज होने वाले है. ये समझ में आया आपको? सर ड्यू डेट कौन सा है सर? ड्यू डेट ये वीक में करना है कंप्लीट. तो अच्छा, आपको ड्यू डेट लगता है क्या एक्सपेरिमेंट 6 के लिए? सर एक्सपेरिमेंट नंबर 6 के लिए ये वीक में करना है ना. अच्छा, 4 का भी नहीं दिया ना? 4, 5, 6 का, तीनों का ये वीक में कंप्लीट हो जाना चाहिए. 15 स्टूडेंट रह गए हैं, इनका नाम मैं वापस दे देता हूँ इसमें. ये इन लोग का मिसिंग है कॉपी, एक्सपेरिमेंट नंबर 4 के है ना ये मिसिंग. इनका लिस्ट मैंने दे दिया है, तो ये स्टूडेंट देख लो कौन कौन है. हितेश, सोहम कदम, प्रशांत खरडे, सिद्धेश महाजन, प्रयाग, शुभम, अमित, प्रथम, पालकर, यश, उदय, रजक, योगेश, श्रवण, आकांक्षा और दीक्षांत. ये सबका पेंडिंग है फोर्थ एक्सपेरिमेंट. तो इस तरह से जिनका जिसका पेंडिंग है वो अभी ये वीक में कंप्लीट कर दो उसको, ठीक है एवरीवन? तो मार्क योर अटेंडेंस एंड यू कैन लीव द मीटिंग. ओके सर, बाय. ओके सर, थैंक यू सर. बाय सर, थैंक यू सर. थैंक यू सर, बाय बाय, गुड डे. अच्छा सुनो, कल तक आपका वो 9 एक्सपेरिमेंट अपलोड हो जाना चाहिए, और जो पुराना प्रीवियस पेंडिंग है वो भी अपलोड हो जाना चाहिए, ठीक है? कल है ना लेक्चर? ओके सर. सर 9 कौन सा है? 9 से वो अभी लिस्ट ऑफ मटेरियल बनाया ना हमने, लिस्ट ऑफ मटेरियल सर दोनों का. हाँ हाँ, ठीक है सर. उसका एक्सपेरिमेंट नंबर 6 और 9 ना? हाँ 6 और 9, यस सर. कब तक सबमिट कर रहे हैं?
कल तक, एक उसमें से दोनों में से एक कोई तो कल तक हो जाना चाहिए। अभी आपके पास अभी आपके पास 45 मिनट्स है, अगर चाहिए तो अभी बैठ के आप लिख सकते हो, आपके पास स्टडी मटेरियल रेडी है। ठीक है सर, जो पीडीएफ से लिखना है सर वो पीडीएफ भी अपलोड किया आपने? नहीं नहीं नहीं, जो पीडीएफ से लिखना है नहीं, कॉपी नहीं करना है तुरंत, इट इज ओनली फॉर योर रेफरेंस, आपको उसको स्टडी करना है देन लिखना है। सर एक्सरे नंबर 9 में सिर्फ मटेरियल, मतलब मटेरियल के नेम ही लिखे ना सर? क्या एक्सपेरिमेंट नंबर जो 9 दिया उसमें से आप मटेरियल के नाम ही लिखे ना आपको? तीन डिवाइसेस के सब पार्ट्स, और वो पार्ट कौन से मटेरियल का बनता है वो सिंपल है। सर सर मटेरियल का बनता है वो छोड़ के ड्राइंग दे दो ना सर। क्या क्या बोल रहे हो, समझ सुना ही नहीं दिया बराबर। सर एक बार रिपीट कीजिए ना। बोलो बोलो बराबर से बोलो। सर मतलब ये नाम लिख के फिर उसका ड्राइंग बना के उसको ये कर सकते ना सर, उसका ये इन्फॉर्मेशन निकाल के लिख सकते ना, उसका यूज कैसे होता है? हाँ हाँ लिख सकते, वो स्टडी प्रैक्टिकल है, वो स्टडी प्रैक्टिकल है। सर आपने जो ट्रांसफॉर्मर दिया वो आपसे बनाएगा ना? सर सर मीन्स मोटर है तो मोटर मतलब किस किस मटेरियल से बना उसके बारे में इन्फॉर्मेशन लिखना है ना मीन्स? हाँ सर यस सर। ठीक है चलो, यू कैन लीव द मीटिंग नाउ, मार्क योर अटेंडेंस एंड यू कैन लीव द मीटिंग।